तो हेलो फ्रेंड, आज की इस वीडियो में बताने वाले हैं कि आपको मोबाइल में आवाज़ क्यों नहीं आ रही है। तो फर्स्ट बार वीडियो पे आए तो वीडियो को लाइक दें, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए हम बताते हैं कि आपके फ़ोन में क्यों नहीं आवाज़ आ रही है, तो आप उसको कैसे सही कर सकते हैं। तो वीडियो को अंत तक वॉच कीजिएगा। तो आपको सबसे पहले नीचे तरफ स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद आपके फ़ोन में देखना है कि मेरा फ़ोन रनिंग में है कि नहीं। तो ये देखिए मेरा फ़ोन यहाँ पे रनिंग में है, तो आपको भी यहाँ पे रनिंग में रखना है। उसके बाद आपको नीचे तरफ स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद आपको सबसे पहले यहाँ पे सेटिंग को ओपन करना है। सेटिंग को ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन मिलेगा, उस पर आपको फाइनली साउंड एंड वाइब्रेशन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे सारा यहाँ पे फुल करके रखना है। मीडिया अलार्म को भी यहाँ पे फुल करके रखना है। रिंगटोन्स को भी यहाँ पे फुल करके रखना है। उसके बाद नोटिफिकेशन को भी यहाँ पे आपको फुल करके रखना है। उसके बाद आपको नीचे तरफ इधर स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद आपको यहाँ पे साउंड एंड वाइब्रेशन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको वाइब्रेशन पे आपको यहाँ पे ये वाला वाइब्रेशन पे यहाँ पे रखना है। रखने के बाद आपको यहाँ पे ओके पर क्लिक करना है। ओके पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे वाइब्रेट फोर्स कॉल्स पे क्लिक करना है। ऑलवेज वाइब्रेट पे यहाँ पे रखना है। उसके बाद यहाँ पे ओके पर क्लिक कर देना है। ओके पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ एडवांस्ड ऑप्शंस का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पे उस पर क्लिक करना है। उस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको सारा यहाँ पे ये अनेबल करके रखना है। ये देखिए टॉर्च साउंड सारा यहाँ पे आपको अनेबल करके रखना है। अनेबल करने के बाद आपको यहाँ पे बैक आ जाना है। पूरी तरह से यहाँ पे बैक आना है। उसके बाद आपको नीचे तरफ स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद आपको यहाँ पे ये देखना है कि मेरे मोबाइल यहाँ पे डू नॉट डिस्टर्ब तो नहीं है, उस पर आपको फाइनली क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे इसको डिसेबल करके रखना है। ये देखिए यहाँ पे ये मेरा मोबाइल यहाँ पे सारा यहाँ पे डिसेबल है। ये देखिए आपको यहाँ पे इसको डिसेबल करके रखना है। तो आप इसी तरह सही कर सकते हैं फ़ोन का आवाज़। तो वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक दें, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।